सुन्नियों के होठों पे है ख्वाजा तेरा नारा, तेरे दीवानों ने ख्वाजा तुझको पुकारा। वलियों ने दी है ख्वाजा तुझको सलामी, शाहों ने भी की है तेरे दर की गुलामी। वलियों में ख्वाजा तेरी बड़ी ऊंची बातें हैं, सबसे निराली तेरे दर की खैरातें हैं। झोलियों को भरने में होती नहीं देरी, तू सखी है इतने सखी ख्वाजा आज मेरी। आला नसब ऊंचा लकब शान तेरी आला, मदीने से आके गिरने वालों को संभाला।